एवरीवन, दिस इज प्रिया साहू एंड यू वाचिंग प्रिया प्रीति आर्ट्स। आज की इस वीडियो हम लोग देखेंगे ये स्केच बनाना सीखेंगे और इसमें काफ़ी सारी डिटेलिंग है जैसा कि आप देख रहे हैं। पूरे फेस के रिंकल्स वगैरह और स्किन पोर्स, सोप बबल्स, हेयर्स और भी बहुत कुछ। तो आज हम इसे बनाना सीखेंगे कि कैसे मैंने इस स्केच को बनाया है और इसे पूरी कंप्लीट करने में मुझे लगी है टोटल 4 आवर्स। आपको हो सकता है कि कम भी लगे। तो अब हम बात करते हैं मटेरियल्स के बारे में कि मैंने इसमें कौन कौन से मटेरियल्स यूज़ किया है। तो ब्रूस्टरो के ग्रेफाइट पेंसिल और तो मैंने इसे कंप्लीट ड्रॉ करने के लिए इसमें 5 चीज़ें मैंने यूज़ किया है और वो 5 चीज़ें हैं ब्रूस्टरो की ग्रेफाइट पेंसिल, इरेज़र, कॉटन और फिर ग्रेफाइट पाउडर होममेड और वाइटनर, इसको करेक्शन पेन भी बोलते हैं, और इरेज़र। तो इस स्केच को बनाने के बाद आप ज़रूर से ज़रूर इसमें फिक्सेटिव स्प्रे कर लें, वरना आपके हाथ कुछ ऐसे गंदे हो जाएंगे पकड़ने के बाद। और अगर आपका फिक्सेटिव स्प्रे नहीं है तो होममेड फिक्सेटिव स्प्रे बना लें। उसके लिए आपको वाटर और फेविकॉल को मिक्स करके उसका मिक्सचर इस पर लगा लेना है। फिर वो आपके हैंड में बिल्कुल भी ग्रेफाइट नहीं आएगी और ज़रूर ही लगा लें क्योंकि हाथ पूरी गंदी हो जा रही है। थैंक यू। अब चलिए हम लोग देखते हैं कि कैसे बनाते हैं इसका स्केच। मैंने यहाँ पर ऑलरेडी आउटलाइन ड्रॉ कर लिया है ग्रीड मेथड के थ्रू, और मैं यहाँ पर आइवोरी शीट यूज़ कर रही हूँ A4 साइज की। और इस आइवोरी शीट की प्राइस है पर पेपर की ₹5 में भी।
अभी मैं आपको ये सारी बबल्स बना करके दिखाऊंगी। तो ये सारी बबल्स को बनाने से पहले मैं आपको कुछ बबल्स बना करके दिखाती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। उसके लिए मैं यहाँ पर एक पेपर ले रही हूँ, और अगर आपके पास ग्रेफाइट पाउडर नहीं है तो मैंने ऑलरेडी उसकी होममेड ग्रेफाइट पाउडर पोस्ट कर चुकी हूँ और मैं डिस्क्रिप्शन में भी उसके लिंक दे दूँगी। तो ये मेरे पास एक डर्टी कॉटन है, उसको मैं थोड़ी सी एरिया को पहले डर्ट करूँगी। उसके बाद कोई भी आप डार्क ग्रेड की पेंसिल ले लें। मैं यहाँ पर 8B की पेंसिल ली हूँ। उसके बाद मेक अ सर्कल, कोई भी जो भली सर्कल ना लगे, क्योंकि हम यहाँ पे सोप बबल बना रहे हो तो हमें रियलिटी में मालूम है कि थोड़ी सी स्पेस रहती है दो सर्कल के बिटवीन, तो हम हल्का सा गैप छोड़ते हुए करेंगे। और कोई भी साइज का आप सर्कल बना सकते हो और किसी भी शेप का, और आप छोटे छोटे डॉट भी बना सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे इतना एरिया ले लिया, कॉर्नर थोड़ी सी रफ होंगी। उसके बाद हम वाइटनर का यूज़ करेंगे। अगर आपके पास वाइट जेल पेन हो तो आप उससे भी यूज़ कर सकते हैं। और साइड से कुछ डॉट देते भी जाएंगे। यहाँ पे वाइटनर हम लोग का हाइलाइटर का काम कर रहा है। आप कहीं भी कैसे भी करके शेप दे सकते हो, बस आपको हाईलाइट करना है। फिर मैं एक इरेज़र, जो ये अप्सरा की इरेज़र है, मे बी ये 60 रुपीज़ में एक आती है, आप इसका भी यूज़ कर सकते हो, या फिर आपका मोनोटोम्बो या फिर नीडेड इरेज़र, या फिर कोई भी आप इरेज़र ले सकते हो। मैं थोड़ा सा अंदर में हाईलाइट दूंगी इरेज़र के थ्रू। अब आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल ही ऐसा बन गया है।